नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित कुमार और आप देख रहे हैं टेक सपोर्ट हमारे यूट्यूब चैनल को। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल कलर का जो बटन दिख रहा है उसको दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बगल में बेल आइकन घंटे का निशान आ जाएगा, उसको भी दबा दो, जिससे कि मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि आप कॉमेडी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें। तो मैं इस वेबसाइट की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन के बॉक्स के नीचे दे दूंगा, वहाँ से जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के जाके वेबसाइट को क्लिक करके वेबसाइट पे पहुँच सकते हैं और वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में यही बताया कि आप कैसे कॉमेडी वॉइस के लिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको करके दिखाऊंगा। शुरू करते हैं वीडियो को। चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले आपको एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो मैंने ब्राउज़र को ओपन कर रखा है और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ उस वेबसाइट का नाम। ठीक, आप इस वेबसाइट डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से इस वेबसाइट के पास पहुँच सकते हैं। तो मैं इसे करता हूँ ओके। तो जैसा कि मैं उस वेबसाइट पे पहुँच चुका हूँ, दोस्तों ये रहे हमारे साउंड इफेक्ट। इसका नाम है मोजो साउंड इफेक्ट्स। चाहे तो आप मोजो साउंड इफेक्ट्स डाल के डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको डाउनलोड करने के लिए क्लिक करना होगा जो भी और यहाँ पे एक डाउनलोड का चिन्ह दिख रहा होगा, यहाँ पे इसको प्रेस कर देना है। अब यह डाउनलोड होने लगेगा। जैसा कि ये डाउनलोड होने लगा तो मैं ठीक पे क्लिक कर देता हूँ। डाउनलोड प्रारंभ हो चुका है। मैं सुना के दिखा देता हूँ एक बार इसे, देखता हूँ हो रहा है कि नहीं हो रहा डाउनलोड। दोस्तों ये भी मैंने वहीं से डाउनलोड किया है, जहाँ से आपको बता रहा हूँ मैं। आई होप हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा तो मुझे उसका मोटिवेशन मिलता है लाइक करने का। तो जितना लाइक करोगे उसका मोटिवेशन मिलेगा, उसी तभी तो मैं नई से नई वीडियो अपलोड करूँगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।